गुड मॉर्निंग बच्चों। क्लास 6 आज हम आपको हिंदी पढ़ाएंगे। आज से हम आपकी स्टार्ट कर रहे हैं। आपके इसमें 2 बुक्स हैं। आप पहली बुक्स हम आपकी स्टार्ट कर रहे हैं आज बसंत भाग 1 जो आपको चलती है। ठीक है, तो आज से आपका AP1 का सिलेबस स्टार्ट हो रहा है, जिसका आगे आने वाले समय में एग्ज़ाम होगा। इसमें पहला पाठ है वह चिड़िया जो। पाठ 1 है इसमें। पाठ 1 क्या नाम है पाठ का? वह चिड़िया जो। वह चिड़िया, एक छोटी सी चिड़िया के ऊपर ये कविता लिखी गई है। वह चिड़िया जो चोंच मारकर, मैं आपको पोयम लिख देती हूँ जो आपको कॉपी में लिख लेना है। वह, ये आपकी जो पोयम है वह चिड़िया जो, इसमें चिड़िया के विषय में बताया गया है कि चिड़िया कैसे कैसे करतब करती है, क्या क्या करती है, कैसी आवाज़ें निकालती, कहाँ कहाँ जाती है। किस कविता के कवि हैं? केदारनाथ अग्रवाल। ठीक है, तो आपको हम गद्य और पद्य दोनों ही साहित्य बसंत के अंतर्गत पढ़ाएंगे। ये आपकी कविता है जो कि पद्य के अंतर्गत आती है। तो लिखिए आप कविता पहले। वह चिड़िया जो, वह चिड़िया जो, वह चिड़िया जो चोंच मारकर, वह चिड़िया जो चोंच मारकर दूध भरे चुंटी के दाने, दूध भरे चुन्नी के दाने रुचि से, रस से खा लेती है, खा लेती है। और छोटी संतोषी चिड़िया, वह छोटी संतोषी चिड़िया, वह छोटी संतोषी चिड़िया नीले पंखों वाली में हूँ, नीले पंखों वाली मैं हूँ, नीले पंखों वाली मैं हूँ। मुझे अन्न से बहुत प्यार है, मुझे अन्न से बहुत प्यार है। ठीक है, ये कविता का कुछ भाग मैंने आपको लिखा है। वह चिड़िया जो पंख खोलकर, अगला है वह चिड़िया जो पंख खोलकर, वह चिड़िया जो पंख खोलकर पूरे वन बाबा की खातिर, बूढ़े वन बाबा की खातिर रस उड़ेल कर गा लेती है, रस उड़ेल कर गा लेती है, रस उड़ेल कर गा लेती है। वह छोटी मुँह बोली चिड़िया, वह छोटी मुँह
चिड़िया नीले पंखों वाली मैं हूँ। अगला भाग है इसका, नीले पंखों वाली मैं हूँ। नीले पंखों वाली मैं हूँ। मुझे विजन से बहुत प्यार है। ठीक है, अब इसका एक पार्ट और शेष रह गया है। वह चिड़िया जो चोंच मारकर, वह चिड़िया जो चोंच, वह चिड़िया जो चोंच मारकर, वह चिड़िया जो चोंच मारकर चढ़ी नदी का दिल टटोलकर, चढ़ी नदी का दिल टटोलकर जल का मोती ले जाती है। जल का मोती ले जाती है। वह छोटी गर्वीली चिड़िया, छोटी है पर कैसी है, गर्वीली है, अर्थात गर्व से युक्त है। नीले पंखों वाली मैं हूँ। उसके पंख कैसे हैं, नीले। मुझे नदी से बहुत प्यार है। मुझे नदी से बहुत प्यार है। ठीक, तो ये कविता हो गई। अब हम इसका अर्थ समझेंगे। क्या है, कवि ने बताया है कि ये एक छोटी सी चिड़िया है। कैसी है ये, नीले पंखों वाली है। वह चिड़िया जो चोंच मारकर दूध भरे झुंडी के दाने, झुंडी मतलब होता है ज्वार, एक प्रकार का जो कि अनाज होता है। चिड़िया उसके दाने, छोटे छोटे दानों को चुन लेती है। उसके दूध के दाने जो होते हैं, शुरुआती दाने, जब वो कोमल होते हैं तो उनमें दूध सा भरा होता है। उन्हें वो क्या करती है, झुंडी के दानों को खा लेती है। रुचि से रस से खा लेती वह छोटी संतोषी चिड़िया, नीले पंखों वाली मैं हूँ। मुझे अन्न से बहुत प्यार है। तो क्या है, उसका स्वभाव कैसा है, वो नीले पंखों वाली है, छोटी सी चिड़िया है, बहुत संतोषी है। उसके अंदर बहुत संतोष है और उसको अन्न से बहुत अधिक प्यार है। वह छोटी चिड़िया जो कंठ खोलकर पूरे वन बाबा की खाते, अर्थात वह अकेलेपन के साथ, चिड़िया अकेली इधर उधर घूमती रहती है, कंठ खोलकर पुराने घर, पुराने घने वन में क्या करती, बूढ़े वन बाबा की खाते, अर्थात पुराने वन, बूढ़े वन कैसे, पुराने वन में बाबा की खाते रस देकर गा लेती वह छोटी मुँह बोली होकर। जो क्या करती है, अपने अकेलेपन को दूर करने के लिए पुराने जंगलों में, वनों में बेरोक गाती फिर रही है। और मुँह बोली चिड़िया, अर्थात जैसे जो हमारे मुँह लगा होता है, तो मुँह बोली है, एकांत में भी वो उमंग से गाती है। नीले पंखों वाली मैं हूँ, मुझे विजन से बहुत प्यार। वह चिड़िया जो चोंच मारकर चढ़ी नदी का दिल टटोलकर जल का मोती ले जाती है, वह छोटी गर्वीली चिड़िया, नीले पंखों वाली मैं हूँ, मुझे नदी से बहुत प्यार है। अर्थात उसे क्या कर रही है, वो उफनाती जो नदी होती है, जब बारिश होती है तो नदी में बहुत ज़्यादा जल आ जाता है और वो उफान मारने लगती है। तो उसके विषय में जानकर भी
जल की क्या कर रही है, बोलती ना भयानक जल है, फिर वो क्या करती है, उसमें डुबकी मारती है और उसकी बूंदों को, मोतियों को, अर्थात उसकी बूंदों को क्या कर रही है, मोती सी जो छोटी छोटी सी बूंदें हैं उनको अपनी चोंच में भर के चुरा कर ले जा रही है उसे स्वयं पर। उसे वह छोटी गर्वीली चिड़िया, छोटी सी है पर उसको अपने आप पर बहुत गर्व है, उसे नदी से बहुत अधिक लगाव है, वो बहुत साहसी है। कवि ने अपने भीतर की कल्पित चिड़िया के माध्यम से मनुष्य के महत्वपूर्ण गुणों को उजागर किया है। अर्थात चिड़िया के तरीके हमें भी गर्व से रहना चाहिए और अकेले में, एकांत में भी सदा खुश रहना चाहिए, कभी घबराना नहीं चाहिए। और जैसे वो पूरे वन में गा रही है उसी प्रकार से हमें भी अपने बड़ों का सम्मान करना चाहिए, उनके साथ रहना चाहिए और कभी अपने आप को अकेला महसूस नहीं करना चाहिए। ठीक है बच्चों, तो ये पोयम आपको लिखना है और इसका अर्थ समझना है। धन्यवाद।